हेलो नमस्ते प्रणाम, आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे एक नए ब्लॉग के साथ। और ब्लॉग की शुरुआत हो रही है 11:40 से। हम लोगों ने नाश्ता वगैरह कर लिया है और घर के सारा काम हो चुका है। विहान नहा धोकर अपनी दादी के साथ है और आज सूरजी को थोड़ा जुकाम लगा है तो इस वजह से वो थोड़ा लेटे हुए हैं। और आज पाइपलाइनें भी बिछ रही है, जो पुराने कनेक्शन थे वो बंद हो जाएंगे और जो लाइनें बिछ रही है फिर नया पानी स्टार्ट होगा। तो आज आई है जेसीबी मशीन, थोड़ा सा सूरजी वो काम भी करवा रहे। अभी मशीन गई है पीछे मोहल्ले में, फिर इधर साइड आएगी। आधा तो खुद चुका है और अभी दोबारा आएगी मशीन। तो सूरजी बाहर में उसी का वेट कर रहे हैं। आज उनकी तबीयत ठीक नहीं है। तो चलिए फ्रेंड, मैं अभी आपसे थोड़ी देर बाद मिलती हूँ। बंदर को देखो, बंदर विहान क्या कर रहे हो आप? चलो बाय करो, बाय। चलो चलो हाय, राधे राधे कर दो। राधे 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 राधे, हाय राधे राधे। इसको ऐसा रहना बहुत पसंद है। विहान विहान राधे राधे। टीवी देख रहे हैं। देखो ये बच्चे आजकल बड़े बाद में होता है, पहले टीवी। ओ हेलो विहान, क्या हो रहा है ये? आप टीवी देख रहे हो? नहीं, गंदी बात, टीवी नहीं देखते। विहान बज गए 5:30 और मैं विहान छत पे आए हैं। विहान को सेकंड टाइम छत पे लेके आए और उसको आराम से मैंने यहाँ पे लेटा रखा है। उसे बहुत अच्छा लग रहा है नई जगह में लेट के। कह रहा कहाँ, खुले आसमान के नीचे आ गया मैं। आप कहाँ हो? आपको पता है छत में हो आप छत में हो। वाह, अच्छा लग रहा है आपको? हेलो कर दो। हेलो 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 फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? बोलो, स्माइल करके बता दो। स्माइल स्माइल। अली नहीं करना स्माइल। अपने फ्रेंड्स को स्माइल नहीं करके बताओगे हैं? नहीं करना है। तो विहान इस टाइम छत में लेके आई हूँ मैं से, आराम से लेटा हुआ खुश हो रहा है। और इस टाइम का मौसम थोड़ा बहुत उमस हो रही है। अभी तो उधर साइड तो थोड़ी धूप आ भी रही है, धूप चली भी जा रही है। मतलब ऐसे नहीं, आज कंटिन्यू धूप नहीं थी। थोड़ा मौसम वैसा ठंडा भी है, थोड़ी बहुत उमस भी हो रही है। और बाहर जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि नए पाइपलाइन कनेक्शन हो रहे हैं पानी के, और पाइप बिछ गए हैं और जेसीबी मशीन आके अपना काम कर गई है खुदाई। अब लेवल लगी है तो मैं आपको दिखाती हूँ। चलो फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ। मिस्त्री अपना काम करके जा चुके हैं और पाइपलाइन बिछ चुकी है। बच्चे ग्राउंड में खेल रहे हैं। इनका डेली का काम है ग्राउंड में खेलने का। और साथ जी भी आ चुकी है छत में, हम लोगों को ढूंढते कि कहाँ गए ये दोनों। अरे ये प्राची हमारी पड़ोसी, अरे एक और पड़ोसी जो छत में घूम रही है। ये विहान यहाँ पे लेटा अकेला। ए विहान, आप क्या कर रहे हो? आप भी वॉक कर रहे हो कि एक्सरसाइज? आपकी एक्सरसाइज वॉक दोनों एक साथ हो रही है।
ठीक है, कंटिन्यू। नीचे क्योंकि विहान को ज़्यादा देर ऊपर सही नहीं है। जी सूची कर रही खेत में काम। मैंने चाय बनाई थी उनके लिए, उन्होंने चाय पी ली है। तो चलिए देखते हैं साजी खेत में क्या कर रही है, फिर उसके बाद मैं अपने लिए चाय बनाऊंगी। इधर देखो, हो गया खुश बाहर जाने के लिए। चलो दादी दादा देख राजमा तोड़ रहे हैं। चुकंदर देखो, देख रहे हो, ये देखो चुकंदर लगे। लीची का पेड़, ये टमाटर, वो आंटी कद्दू का पेड़ भी हो गया है ना, लौकी है सॉरी। शाम के बज गए 7:30। मैं बनाने लगी हूँ खाना और विहान को मैंने यहाँ पे लेटा रखा है। साजी और बाहर पे कुछ कर रहे, तो चलो खाना बनाते हैं। विहान आपको अच्छा लग रहा है ऐसे? तो लिटा देती हूँ, जब घर पे कोई होता नहीं काम करना होता, वो बहुत खुश रहता है ऐसे किचन की स्लिप में। विहान क्या वो बेबी, मम्मा खाना बना ले अब, ठीक है? आप चुपचाप रहना, ठीक है? तो चलो फ्रेंड्स, मैं बनाती हूँ खाना। आज अंडा कढ़ी बना रही हूँ, तो चलिए